ट्रू हेल्थ टुडे में आपका स्वागत है। स्वास्थ्य संबंधी सही जानकारियां आपको 100 वर्षों तक निरोग रखेगी। सर्दियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में रोगों से बचना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाना जरूरी है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना जरूरी है। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए पिछला वीडियो हमने डाला, वो च्यवनप्राश के बनाने की एक ऐसी विधि के बारे में बताया जो कोलेस्ट्रॉल फ्री च्यवनप्राश, उसका रिस्पांस बहुत अच्छा मिला और उसी रिस्पांस को ध्यान में रखते हुए आज हम आपको बताने जा रहे हैं बिल्कुल एक नया फॉर्मूला जो सर्दियों के मौसम में आपको रोगों से बचाएगा, रोगों से मुक्ति दिलाएगा। सर्दियों में मुख्य रूप से 3 ही रोग होते हैं। पहला होता है श्वास संबंधी, खांसी संबंधी, सर्दी संबंधी रोग, और दूसरा होता है हृदय संबंधी रोग, और तीसरा होता है जोड़ों से संबंधित रोग, अर्थराइटिस, गठिया, उभार आता है। तो इन तीनों में फायदा करने वाला एक योग हमने बनाया है और बहुत ही आसानी से आप घर पर उसे बना सकते हैं। इस योग को हमने अपने निर्देशन में हमारे टीम मेंबर मैडम अनीता जी से बनवाया है। मैडम अनीता जी के बारे में बताना चाहता हूँ कि उन्हें 15 वर्षों का एक लंबा च्यवनप्राश एवं इस तरह के प्राश बनाने का अनुभव है और वो हर साल बनाती हैं और योग स्पेशलिस्ट तो हैं ही, योग एक्सपर्ट तो है ही हैं, न्यूट्रिशन की भी एक्सपर्ट हैं। तो उनके ज्ञान का हमने यहाँ पर उपयोग किया है और उनसे अनुरोध करके इसको बनवाया है। आप भी इसे बनाएं, इस्तेमाल करें और लाभान्वित हों। और ये ऐसा योग है जो विद्यार्थियों को, स्टूडेंट को भी उतना ही फ़ायदा करेगा जितना गृहिणी को फ़ायदा करेगा, जितना उम्र दराज लोगों को फ़ायदा करेगा। तो आइए देखते हैं। नमस्कार, हम 15 वर्षों से च्यवनप्राश बनाते आ रहे हैं। आज मैं आपको अदरक प्राश बनाने की सरल विधि बता रही हूँ जो घर में बहुत आसानी से बन जाता है। 250 ग्राम अदरक लिए हैं, उसको बहुत अच्छा से धो करके और उसका छिलका ऊपर का हटा देना है बहुत अच्छा से, और उसको छोटा छोटा पीस काट करके उसको मिक्सी में पीस लेना है। पानी डाल के, थोड़ा सा पानी डाल करके उसको अच्छी तरह से पीस लेना है। पीस करके उसको किसी बर्तन में निकाल लीजिए। अब कढ़ाई चढ़ाइए गैस पे और उसको उसमें डालिए। यहाँ हम घी का या किसी भी तेल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बिना घी का बना रहे हैं। उसको डालिए और 2 मिनट पहले अदरक के पेस्ट को चला लीजिए। चलाने के बाद उसमें आधा केजी गुड़ चूर करके, ढेला हो तो चूर लीजिए, उसको चूर करके उसमें मिला दीजिए। मिलाते हुए आप 20 मिनट तक उसको चला लीजिए धीमी आंच पे। और उसमें डालने के लिए हमने 100 ग्राम मखाना लिए हैं, 100 ग्राम बड़ा बादाम लिए हैं और दोनों को थोड़ा सा गर्म करके उसको कूट पीस लिए हैं। उसके बाद हमने 10 ग्राम लौंग, इलायची, पीपल, जायफल, एक जायफल उसको लेकर के कूट पीस लिए हैं, उसको तैयार करके रख लिए हैं। जब 20 मिनट चलाने के बाद ये सब मिला देना है और चलाते रहना है धीमी आंच पे। जब 10 मिनट फिर हो जाए तो 30 मिनट, टोटल 30 मिनट समय लगेगा बनाने के लिए, और चलाते रहना है। और 30 मिनट बाद देखिएगा कि पूरा तैयार हो चुका है। और ठंडा हो जाए तो उसको शीशे के बर्तन में रख लीजिए और सूखा चम्मच इस्तेमाल करिए। और इसको आप 15 से 20 दिन तक रख सकते हैं। सभी सदस्य खा सकते हैं, बच्चा बूढ़ा सब इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी के लिए बहुत ही उपयोगी है सर्दी में।